हेलो स्टूडेंट्स आज मैं आप लोगों को बीकॉम सेम सिक्स का जो मैनेजमेंट अकाउंटिंग है उसमें मैं आज आप लोगों को चैप्टर नंबर वन कराने वाली हूँ स्टैंडर्ड कॉस्टिंग वन ठीक है लेकिन प्रमाण पत्र पद्धति ए उसमें मैं आज आप लोगों को सम नंबर सेवन कराऊंगी ठीक है उससे पहले यहाँ पे कुछ फॉर्मूलाज आपकी बुक में दिए गए वो हम लोग सबसे फर्स्ट देख लेते हैं ठीक है तो यहाँ पे है मटेरियल वेरियंस ऐले कि माल सामान न विचलनों उसमें सबसे फर्स्ट है मटेरियल कॉस्ट वेरियंस एटले कि माल सामान खर्च विचलन तो उसके लिए यहाँ पे क्या फॉर्मूला है तो यहाँ पे स्टैंडर्ड क्वांटिटी इन टू स्टैंडर्ड प्राइस एटले के અહીંયા આગળ ગુજરાતીમાં આપેલ છે ખરેખર ઉત્પાદનનો પ્રમાણ જથ્થો ગુણ્યા પ્રમાણ ભાવ उसमें से माइनस आप लोगों को करना है एक्चुअल एक्चुअल क्वालिटी इनटू एक्चुअल प्राइस ठीक है એટલે કે ખરેખર જથ્થો ગુણ્યા ખરેખર ભાવ ઠીક છે उसके बाद सेकंड है यहां पे मटेरियल प्राइस वेरिएंस એટલે કે માલસામાન ભાવ વિચલન उसके उसका यहाँ पे फॉर्मूला दिया है ए क्यू इंटू एस पी माइनस ए पी ठीक है ए क्यू के मतलब होता है एक्चुअल क्वांटिटी उसमें से अभी यहाँ पे एस पी यानी कि स्टैंडर्ड प्राइस उसमें से माइनस हम लोग करेंगे एक्चुअल प्राइस ठीक है एटले कि गुजराती में आप लोग खरेखर जत्थो अने काउंस में प्रमाण भाव एमा कर सूँ खरेखर भाव ठीक है उसके बाद थर्ड है यहाँ पे मटेरियल यूज वेरियंस ठीक है मटेरियल यूसेज वेरियंस एटले कि माल सामान वपराश विचलन उसके लिए यहाँ पे फॉर्मूला एस पी इंटू एस क्यू माइनस ए क्यू ठीक है એટલે કે પ્રમાણ ભાવ અને કૌંસમાં ખરેખર ઉત્પાદનનો પ્રમાણ જથ્થો માઈનસ ખરેખર જથ્થો ઠીક હે اس کے بعد یہاں پہ फोर्थ હે મટીરીયલ મિક્સ્ડ વેરીયન્સ એટલે કે માલસામાનનું મિશ્રણ વિચલન તો ઉસમે એક એકર કે હે વેન સ્ટાન્ડર્ડ મિક્સ્ડ ક્વોન્ટિટી એન્ડ એક્ચ્યુઅલ મિક્સ્ડ ક્વોન્ટિટી આર इक्वल ठीक એટલે કે જ્યારે પ્રમાણ મિશ્રણ જથ્થો અને ખરેખર મિશ્રણ જથ્થો સરખા હોય તબ હમ લોકો અહીંયા પર કયો ફોર્મ્યુલા ક યુઝ કરેંગે તો એસપી એટલે કે સ્ટાન્ડર્ડ પ્રાઇસ ઇનટુ અહીંયા પર હોગા એસએમ માઈનસ એએમ ઠીક હે તો એસએમ કા મતલબ શું હોતા હે તો સ્ટાન્ડર્ડ મિક્સ માઈનસ એક્ચ્યુઅલ મિક્સ ઠીક હે એટલે ગુજરાતી માં આપેલું છે પ્રમાણ ભાવ ગુણ્યા यहाँ आगे प्रमाण मिश्रण माइनस खरेखर मिश्रण ठीक है उसके बाद बी करके है वेन दे आर अनइक्वल एटले कि जारे ते समान न हो तो उसके लिए यहाँ पे एस पी इंटू आर एस एम माइनस ए एम ठीक है आर एस एम का मतलब क्या होता है तो रिवाइज स्टैंडर्ड मिक्स एटले कि यहाँ आगे आ गुजराती में सुधारेल प्रमाण नो जत्थो ठीक है तो वो हम लोग किस तरह से फाइन करेंगे तो ए क्यू इंटू यानी कि एक्चुअल क्वांटिटी इंटू यहाँ पे एस क्यू ऑफ वन मटेरियल सी के એટલે કે એક વસ્તુનો પ્રમાણ જથ્થો डिवाઇડેડ બાય ટી એસ ક્યુ ઠીક હે એટલે કે કુલ પ્રમાણ જથ્થો ઠીક હે ઉસકે બાદ યહાં પે આગે ફિફ્થ નંબર કા હે મટીરીયલ સબ યુસેજ વેરીયન્સ વેન સ્ટાન્ડર્ડ મિક્સ ક્વોન્ટિટી એન્ડ એક્ચ્યુઅલ મિક્સ ક્વોન્ટિટી આર અનઇક્વલ એટલે કે અહીં આગળ આપેલું છે માલસામાનનું પેટા વપરાશ વિચલન એટલે કે જ્યારે પ્રમાણ મિશ્રણ જથ્થો અને ખરેખર મિશ્રણ જથ્થો જુદા હોય ત્યારે तो एसपी * एसक्यू - आरएसक्यू એટલે કે પ્રમાણભાવ ગુણ્યા પ્રમાણ જથ્થો - यहां पे होगा સુધારલ પ્રમાણનો જથ્થો ઠીક છે. उसके बाद 6 નંબર કા यहां पे है મટીરીયલ રીયલ્ડ વેરીઅન્સ વેરીઅન્સ ઠીક એટલે કે માલસામાનનો ઉપજ વિચલન. ઉસકે લે યહાં પે ફોર્મ્યુલા કોનસા આયેગા? તો યહાં પે આપ લોગો કો યે જો યીલ્ડ વેરીઅન્સ હે uska યહાં પે ફોર્મ્યુલા કિસ તરહ સે નિકાલેંગે? તો યે હોગા ए वाई माइनस एस वाई ठीक है पर यूनिट स्टैंडर्ड कॉस्ट इन टू ए वाई माइनस एस वाई या तो इसको यहां पे और करके आप लोगों को दिया है कि पर यूनिट स्टैंडर्ड कॉस्ट इंटू स्टैंडर्ड लॉस माइनस एक्चुअल लॉस ठीक है वैन स्टैंडर्ड कॉस्ट इक्वल टू टोटल स्टैंडर्ड प्राइस डिवाइडेड बाय एस क्यू यानी कि स्टैंडर्ड क्वांटिटी होगा ठीक है यहाँ पे आप लोगों को लिखा है वैन स्टैंडर्ड मिक्स क्वांटिटी एंड एक्चुअल मिक्स क्वांटिटी आर अनइक्वल ठीक है लेकिन ज़्यादा प्रमाण मिश्रण जु जत्थों ने खरेखर मिश्रण जत्थों जुदा हो तभी हम लोगों को यहाँ पर क्या करना है तो पर यूनिट स्टैंडर्ड कॉस्ट इंटू ए वाई माइनस आर एस वाई ठीक है ay यानी कि क्या होता है तो एक्चुअल यील्ड उसमें से माइनस आप लोगों को करना है यहां पे rsy ठीक है तो rsy हम लोगों को किस तरह से मिलेगा तो aq इंट्रोड्यूस्ड माइनस लॉस ठीक है एट द स्टैंडर्ड रेंट એટલે કે ગુજરાતીમાં આપેલું છે કે એકમ દીઠ પ્રમાણ ખર્ચ સોરી પ્રમાણ પડતર અને કાઉન્સમાં ખરેખર ઉપજ માઈનસ સુધારેલ પ્રમાણ ઉપજ જ્યાં સુધારેલ પ્રમાણ ઉપજ શું થાશે તો જે ખરેખર दाखल કરેલો જથ્થો છે તેમાંથી માઈનસ ہم લોકો karenge प्रमाण दरे बगा ठीक है उसके बाद यहाँ पे आगे है वेजिस का यहाँ सॉरी लेबर का वेरिएंस दिया है ठीक है तो लेबर के वेरिएंस में सबसे फर्स्ट है लेबर कॉस्ट वेरिएंस इतने के माल सामान खर्च विचलन तो उसके लिए यहाँ पे फॉर्मूला है एस एच यानी कि स्टैंडर्ड अवर्स इनटू स्टैंडर्ड रेट उसमें से माइनस हम लोग करेंगे एक्चुअल अवर्स इनटू एक्चुअल रेट ठीक है એટલે કે ગુજરાતીમાં આપેલ છે ખરેખર ઉત્પાદનના પ્રમાણના કલાકો ગુણ્યા પ્રમાણ દર ઉસમે સે માઇનસ હમ લોકો karenge ખરેખર કલાકો ગુણ્યા ખરેખર દર ઠીક હે ઉસકે બાદ સેકન્ડ નંબર યહાં પે આપ લોગો કો દિયા હે વેજ રેટ વેરીયન્સ એટલે કે મજૂરી દર વિચલન તો વો હમ લોકો ફાઇન્ડ karne ke liye yaha pe formula use karenge h yani ki actual hours into yaha pe hoga standard rate minus actual rate ठीक है एटले कि खरेखर कलाकों गुणिया प्रमाण मजूरी दर माइनस खरेखर मजूरी दर उसके बाद थर्ड है यहाँ पे लेबर इफिशियन्सी वेरियंस एले कि वे तो उसके बाद यहाँ पे है वेन स्टैंडर्ड मिक्स अवर्स एंड एक्चुअल मिक्स अवर्स डिफ डिफर रिवाइज इफिशियंसी वेरियंस एटले कि ज़्यादा यहाँ अगर कामदार मिश्रण में प्रमाण मिश्रण और खरेखर मिश्रण कलाकों जुदा हो त्यारे तो उसके लिए यहाँ पे हम लोग क्या करेंगे तो एस आर और ब्रैकेट में लिखेंगे यहाँ पे एस एच माइनस रिवाइज्ड एस एच ठीक है और उससे पहले जब भी नॉर्मल हम लोगों को बोला हो तो यहाँ पे हम लोग कौन से फॉर्मूला का कर यूज़ करेंगे तो एस आर यानी कि स्टैंडर्ड रेंट इन टू स्टैंडर्ड अवर्स माइनस एक्चुअल अवर्स ठीक है इत ले के प्रमाण दर यानी काउंस में आवश्यक प्रमाण कल्लाकों माइनस खरे खर और उसके बाद यहाँ जब भी एक्चुअल मिक्स अवर्स डिफरेंस हो ठीक है तो यहाँ पे हम लोग क्या लिखेंगे रिवाइज स्टैंडर्ड अवर्स निकालेंगे ठीक है तो उसके बाद यहाँ पे इसका फॉर्मूला होता है एस एस आर इंटू एस एच माइनस रिवाइज एस एच ठीक है गुजराती में आपलू छे के प्रमाण दर काउंस में प्रमाण कला को उसमें से माइनस हम लोग करेंगे सुधारे प्रमाण कल्लाको ठीक है उसके बाद यहां पे फोर्थ है लेबर मिक्स्ड वेरियंस तो उसके लिए यहां पे होगा एसआर एस, * एसएम - एएम એટલે અહીં एस एसआर કા મતલબ હોતા સ્ટાન્ડર્ડ રેન્ટ * સ્ટાન્ડર્ડ મિક્સ - એક્ચ્યુઅલ મિક્સ ઠીક છે ગુજરાતીમાં આપેલું છે પ્રમાણ દર અને કૌંસમાં પ્રમાણ મિશ્રણ - ખરેખર મિશ્રણ. ઉસકે બાદ યહાં પે હે વેન સ્ટાન્ડર્ડ મિક્સ એન્ડ એક્ચ્યુઅલ મિક્સ્ડ આર ડિફરન્સ એટલે કે જ્યારે પ્રમાણ મિશ્રણ અને ખરેખર મિશ્રણ અલગ હોય ત્યારે તો ઉસકે લિયે યહાં પે હોગા sr * revised asm - am એટલે કે અહીંયા આગળ ગુજરાતીમાં થશે પ્રમાણ દર કૌંસમાં સુધારેલ પ્રમાણનો મિશ્રણ માઈનસ ખરેખર મિશ્રણ ઠીક છે. उसके बाद फिफ्थ है आइडल टाइम वेरिएंस वेरिएशन એટલે કે નિષ્ક્રિય સમય વિચલન તો uska formula यहां पे होगा आइडल मिक्स इनटू स्टैंडर्ड रेट ठीक है એટલે કે નિષ્ક્રિય સમય ગુણ્યા પ્રમાણ મજૂરી દર. उसके बाद सिक्स्थ नंबर का यहां पे है लेबर यील्ड वेरिएंस वेरिएंस એટલે वेरिय કે મજૂરી ઉપજ विचलन तो उसका यहां पे होगा स्टैंडर्ड लेबर कॉस्ट पर यूनिट * एक्चुअल प्रोडक्शन - स्टैंडर्ड प्रोडक्शन ठीक है એટલે કે એકમ દીઠ પ્રમાણ મજૂરી ખર્ચ * ખરેખર ઉત્પાદન ઓર ઉસમે સે માઈનસ હમ લોગ કરેંગે પ્રમાણ ઉત્પાદન ઠીક હે ઉસકે બાદ યહાં પે અભી હમ લોગ દેખેંગે સમ નંબર 7 અભી યહાં પે સમ નંબર 7 મે એસા બોલા ગયા હે કી स्टैंडर्ड कॉस्टिंग इज यूज्ड इन अ ફેક્ટરી ધ ડેટા रिलेक्टिंग टू इट्स प्रोडक्शन ड्यूरिंग मार्च टू थाउजेंड थर्टीन इट एज फॉलोज अभी यहाँ पे स्टैंडर्ड और यहाँ पे एक्चुअल ठीक है स्टैंडर्ड में क्या दिया है? तो मटेरियल रिक्वायर्ड हंड्रेड के जीज फॉर प्रोडक्शन ऑफ सेवेंटी यूनिट्स ऑफ फिनिश गुड्स प्राइस ऑफ मटेरियल्स पर के जी रुपीज वन ठीक है उसके बाद एक्चुअल में दिया गया है प्रोडक्शन टू थाउज टू लैख टेन थाउजेंड यूनिट्स मटेरियल्स यूज टू लैख एट्टी थाउजेंड के जीस वैल्यू ऑफ मटेरियल्स यूज्ड ₹252000 ठीक है उसके बाद यहां पे आप लोगों को कैलकुलेट क्या करना है तो सबसे फर्स्ट मटेरियल यूसेज वेरिएंस सेकंड है मटेरियल प्राइस वेरिएंस थर्ड है मटेरियल कॉस्ट वेरिएंस ठीक है એટલે અહીં ગુજરાતી માં આપેલું છે કે એક કારખાનામાં પ્રમાણ પરતર પદ્ધતિનો ઉપયોગ થાય છે તે ની ઓગસ્ટ 2013 ના ઉત્પાદન ની લઘુત્તમ માહિતી નીચે મુજબ છે પ્રમાણ આપેલું છે 70 એકમો તૈયાર કરવા માટે જરૂરી કાચો માલ 100 किलो અને માલ સામાન્ય કિંમત કિલો દીઠ ₹1 ઠીક છે. ઉસકે બાદ આગળ હે યહા પે એક્ચ્યુઅલ દિયા ગયા હે એટલે કે ખરેખર આપેલું છે ઉત્પાદન 210000 એકમો અને વપરાયલ માલસામાન 280000 વપરાયલ માલસામાન ની કિંમત છે 252000 ઠીક છે. ઉસકે બાદ યહા પે આપ લોકો કેલ્ક્યુલેટ કરના હે સૌથી ફર્સ્ટ માલસામાન વપરાશ વિચલન માલસામાન ભાવ વિચલન ઓર થર્ડ હે યહા પે મટીરીયલ કોસ્ટ વેરીયન્સ એટલે કે માલસામાન ખર્ચ વિચલન ઠીક છે. तो सबसे फर्स्ट यहाँ पे हम लोग फाइंड करेंगे मटेरियल यूसेज वेरियंस या माल सामान वपरास विचलन ठीक है तो इसके लिए यहाँ पे हम लोग फॉर्मूला लिखेंगे एस आर इंटू एस क्यू माइनस ए क्यू ठीक है यानी कि स्टैंडर्ड रेंट इंटू स्टैंडर्ड क्वांटिटी माइनस एक्चुअल क्वांटिटी ठीक है या प्रमाण भाव काउंस में खरेखर उत्पादन प्रमाण जत्थो माइनस खरेखर जत्थो ठीक है तो अभी यहाँ पे एस आर हम लोगों को क्या दिया है वो हम लोग यहाँ पे लिखेंगे ठीक है तो एस आर यानी कि प्रमाण भाव स्टैंडर्ड रेट आप लोगों को पर सॉरी पर यूनिट वन दिया है ठीक है उसके बाद यहाँ पे एस क्यू यानी कि स्टैंडर्ड क्वांटिटी एटले कि प्रमाण जत्थों थसे ठीक है वो आप लोगों को यहाँ पे नहीं दिया है वो हम लोग फाइन करेंगे उसके बाद ए क्यू यानी कि खरेखर जत्थों कितना दिया है वो आप लोगों को तो वो होगा टू लैख एट्टी थाउजेंड ठीक है वो यहाँ पे आप लोगों को ऑलरेडी दिया है एक्चुअल जो दिया है उसमें प्रोडक्शन दिया है उसके बाद मटेरियल यूसेज दिया है टू लैख एट्टी थाउजेंड ठीक है के तो ये यह यहाँ पे ए क्यू हमारा हो जाएगा उसके बाद यहाँ पे हम लोग एस क्यू फाइन करेंगे ठीक है तो वो फाइंड करने के लिए यहाँ पे हम लोग क्या कैलकुलेशन करेंगे तो जब भी यहाँ पे आप लोगों को स्टैंडर्ड क्वांटिटी ठीक है ऐल प्रमाण जत्थों गोतवानो है तो यहाँ पे स्टैंडर्ड में इन्फॉर्मेशन ऐसी दी गई है कि जब भी प्रोडक्शन हमारा सेवन सेवेंटी यूनिट्स था तभी यहाँ पर हमारा मटेरियल रिक्वायर्ड कितना था वन हंड्रेड ठीक है तो उसके बाद यहाँ पर हम लोग फाइन इस तरह से करेंगे कि जब भी हमारा यहाँ पे सेवन यूनिट्स था तभी उसकी रि रिक्वायर्ड कितनी थी तो हंड्रेड के जीज की ठीक है तो उसके बाद यहाँ पे अगर हम लोगों को एक्चुअल में कितना दिया है तो एक्चुअल में यहाँ पे दिया है प्रोडक्शन कितना तो टू लैख टेन थाउजेंड यूनिट्स ठीक है तो यूनिट्स के नीचे हम लोग लिखेंगे यूनिट्स तो यानी कि टू लैख टेन थाउजेंड अगर यूनिट्स है हमारे तो इसकी यहाँ पे कितने के की रिक्वायरमेंट होगी ठीक है तो यहाँ पे हम लोग इस तरह से क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो टू लैख टेन थाउजेंड इन हंड्रेड और डिवाइड उसको हम लोग करेंगे सेवेंटी से तो यहाँ पे आप लोगों को थ्री लेख जो मिला वो क्या होगा तो वो यहाँ पे होगा एस क्यू यानी कि स्टैंडर्ड क्वांटिटी क्वान्टिटी लेके प्रमाण जत्थो ठीक है तो वो आंसर आया थ्री लेख आप लोगों का ठीक है उसके बाद ये जो हम लोगों ने फॉर्मूला यहाँ पे लिखा उसमें वैल्यू पुट करेंगे तो सबसे फर्स्ट यहाँ पे हम लोग क्या करेंगे एस आर एस आर आया हमारा वन ब्रैकेट में हम लोग लिखेंगे स्टैंडर्ड क्वांटिटी यहाँ पे कितना है लेकिन खरेखर प्रमाण में जत्थों कितलो मल्य तो त्रन लाख मल्य हो उसके बाद यहाँ पे आगे उसमें से माइनस हम लोग करेंगे एक ही यानी कि एक्चुअल क्वांटिटी तो वो यहाँ पे है टू लेख एटी थाउजेंड ठीक है तो ये हम लोगों ने माइनस कर दी टू लेख एट्टी थाउजेंड तो यहाँ पे आप लोगों का आंसर आएगा वन इन इन दोनों का माइनस करेंगे तो आंसर आएगा ट्वेंटी यानी कि यहाँ पे आप लोगों का आंसर आए प्लस ट्वेंटी ठीक है प्लस है यानी कि इसका मतलब क्या हुआ तो ये होगा फेवरेबल अगर माइनस में आता तो होगा अनफेवरेबल ठीक है गुजराती में थे प्लस आटे प्रतिकूल और यहाँ पे सॉरी प्लस आटले अनुकूल थे माइनस आ सारे प्रतिकूल थे ठीक है उसके बाद यहाँ पे हम लोगों को सेकेंड फाइन करने के लिए बोला है मटेरियल प्राइस वेरिएंस ठीक है एटले कि माल सामानों ભાવ વિચલન શોધવાનું છે તો ઉસ્કે લે યહા પે હમ લોગ ઇસ તરહ સે ફોર્મ્યુલા લખ દેંગે મટીરિયલ પ્રાઇસ વેરીયન્સ માલ સામન ભાવ વિચલન બરાબર AQ * SP - AP ઠીક હે એટલે ખરેખર જથ્થો અને કૌંસ મે આવશે પ્રમાણ ભાવ - ખરેખર ભાવ ઠીક હે એક્ચ્યુઅલ પ્રાઇસ ઠીક હે તો સબસે ફર્સ્ટ હમ લોગ ઇન તીનો લખ દેતે તો AQ યહા પે હમારા ક્યા હે તો AQ યહા પે टू लैख एट्टी थाउजेंड आप लोगों को दिया है ठीक है एक्चुअल क्वांटिटी टू लैख एट्टी थाउजेंड की है उसके बाद एसपी यानी कि स्टैंडर्ड प्राइस यहाँ पे कितनी दी गई है तो वो है वन और एक्चुअल प्राइस यहाँ पे कितनी दी गई है तो वो यहाँ पे आप लोगों को दी नहीं गई है तो इसके लिए यहाँ पे हम लोग आगे कैलकुलेशन करेंगे ठीक है तो इसका हम लोग फॉर्मूला इस तरह से लिखेंगे एपी निकालने के लिए तो उसका फॉर्मूला किस तरह से होगा तो मटेरियल कंज्यूम प्राइस डिवाइडेड बाय मटेरियल कंज्यूम क्वांटिटी में ठीक है तो यानी कि यहाँ पे हमारी प्राइस कितनी थी तो एक्चुअल प्राइस टू लेख फिफ्टी टू थाउजेंड थी ठीक है यहाँ पे आप लोगों को सम में ऑलरेडी दिया है कि वैल्यू ऑफ मटेरियल यूज्ड टू लेख फिफ्टी टू थाउजेंड ठीक है तो वो आप लोगों को यहाँ पे लिखना है टू लैख फिफ्टी टू थाउजेंड अभी इसको डिवाइड हम लोग किससे करेंगे तो मटेरियल कंज्यूम क्वांटिटी कितनी है ठीक है तो वो है यहाँ पे टू लेख एट्टी थाउजेंड मटेरियल यूज्ड वो कितनी क्वांटिटी में हुआ है तो टू लेख एट्टी थाउजेंड तो डिवाइडेड बाय टू लेख एट्टी थाउजेंड ठीक है तो यहाँ पे आप लोगों को आंसर क्या मिलेगा तो टू लैख फिफ्टी टू थाउजेंड डिवाइडेड बाई टू लैख एट्टी थाउजेंड तो आंसर आया जीरो पॉइंट नाइन ठीक है तो वो हम लोग यहाँ पे लिखेंगे जीरो पॉइंट नाइन अभी ये जो हम लोगों को मिला वो क्या होगा ए पी तो ए पी में यहाँ पे हम लोग लिखेंगे जीरो पॉइंट नाइन ठीक है अभी यहाँ पे ये यह जो फॉर्मूला है उसमें हम लोग अमाउंट पुट कर देंगे तो ए क्यू यहाँ पे आया हमारा टू लैख एट्टी थाउजेंड और ब्रैकेट में हम लोग लिखेंगे एस पी यानी कि वन उसमें से माइनस जीरो पॉइंट नाइन ठीक है तो यानी कि टू पॉइंट सॉरी टू लैख एट्टी थाउजेंड इंटू यहाँ पे कितना आएगा तो वन माइनस जीरो पॉइंट नाइन तो यहाँ पे आंसर आएगा जीरो पॉइंट वन तो वो आप लोगों को जीरो पॉइंट वन लिखना अभी इन दोनों को हम लोग प्रोडक्ट करेंगे तो टू लैख एटी थाउजेंड ठीक है तो यहाँ पे आंसर क्या आया तो ट्वेंटी एटी सॉरी ट्वेंटी एट थाउजेंड आंसर आया ठीक है अभी ये जो आंसर आया वो प्लस में आया यानी कि इसका मतलब क्या हुआ ये होगा फेवरेबल ऐले के अनुकूलता से ठीक है उसके बाद यहाँ पे इस समय आप लोगों को थर्ड नंबर का फाइंड करने के लिए बोला है मटेरियल कॉस्ट वेरिएंस ठीक है ऐल्ले माल सामान खर्च विचलन तो वो हम लोग यहाँ पे फाइंड करेंगे तो सबसे फर्स्ट इसका हम लोग इस तरह से फॉर्मूला लिखेंगे कि एस क्यू यानी कि स्टैंडर्ड क्वांटिटी इनटू स्टैंडर्ड प्राइस ऐले खरेखर उत्पादनों प्रमाण जत्थो गुणिया प्रमाण भाव उसमें से यहाँ पे हम लोग माइनस करेंगे एक्चुअल क्वांटिटी इनटू एक्चुअल प्राइस ऐल के खरेखर कर जत्थो गुणिया खरे कर भाव ठीक है तो यहाँ पे सबसे फर्स्ट एस क्यू हम लोगों को क्या दिया है एटले के स्टैंडर्ड जत्थो प्रमाण जत्थो यहाँ अगर शू आप वो हम लोग यहाँ पे लिखेंगे ठीक है तो वो आप लोगों को थ्री लेख दिया है ठीक है वो दिया नहीं था मगर हम लोगों ने अभी फाइंड किया है इन स्टैंडर्ड प्राइस यहाँ पे कितनी है तो वो है वन ठीक है उसमें से माइनस हम लोग करेंगे एक्चुअल क्वांटिटी हमारी कितनी है तो वो है टू लैख एक्चुअल प्राइस कितनी है तो वो अभी हम लोगों ने यहाँ पे फाइंड की एक्चुअल प्राइस ठीक है ज़ीरो पॉइंट नाइन ठीक है तो आप लोगों को यहाँ पे लिखना होगा जीरो पॉइंट नाइन उसके बाद इन दोनों का अगर हम लोग प्रोडक्ट करें तो थ्री लेख ही होगा उसमें से माइनस हम लोग करेंगे टू लेख एटी थाउजेंड इंटू जीरो पॉइंट नाइन ठीक है तो यहाँ पे आंसर आया टू लेख फिफ्टी टू थाउजेंड तो आप लोगों का यहाँ पे आंसर क्या आएगा तो इसमें से माइनस हम लोग थ्री लेख करेंगे तो फोर्टी एट थाउजेंड जो आंसर आया ठीक है प्लस में आएगा तो इसका मतलब क्या हुआ ये क्या हो गया हमारा फेवरेबल तो એટલે કે ગુજરાતી માં થશે અનુકો ઠીક હે તો યહાં પે યે જો સમ નંબર 7 થા વો કમ્પલીટ હો ગયા આઈ હોપ યુ અન્ડરસ્ટેન્ડ એન્ડ થેન્ક યુ ઓલ